जिंदगी में कुछ वक्त के बाद तुम्हें खुशी की जरूरत नहीं होती। तुम्हें जरूरत होती है सुकून की, क्योंकि तुम समझ जाते हो कि खुशी ना दिमाग की बात है। वो हालात से, लोगों से बदलती रहती है, पर सुकून जो है वो रूह की बात है। और जब तुम खुशी की तलाश के बदले सुकून की तलाश में निकल पड़ते हो, तो वही सच्ची तलाश है।